हेलो फ्रेंड्स आज आप हम मल्टीपल एडमिट कार्ड के बारे में बात करेंगे। कौन कौन सा एडमिट कार्ड आ चुका है और इसके लिए सबसे पहले आपको सर्च करना है dealcareer.com। हमने सर्च कर लिया है और फिर इसके होम पेज पे आना है, एडमिट कार्ड पे आएंगे। फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं यूपी ट्रिपल एससी जूनियर असिस्टेंट 2016 टाइपिंग टेस्ट डेट। फ्रेंड्स 2016 में जो भी यूपी ट्रिपल एससी जूनियर असिस्टेंट का फॉर्म भरे हैं तो उसका टाइपिंग टेस्ट डेट आ चुका है। आप देख लीजिएगा, हम चेक करते हैं क्या है। टाइपिंग टेस्ट डेट 13 से 23 जनवरी 2021 है और जनवरी में ही इसका टाइपिंग 13 से 23 जनवरी ही है और जनवरी में इसका एडमिट कार्ड आपको अवेलेबल मिलेगा। अभी इसका लिंक एक्टिवेट नहीं है। ओके फ्रेंड्स, जब लिंक एक्टिवेट होगा तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, तो आप इसका डाउनलोड कर लीजिएगा। हम इसका लिंक भी आपको दे देंगे, प्रोवाइड कर देंगे। आप वहाँ से इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और दूसरी बात हम लोग करते हैं यूपी ट्रिपल एससी मंत्री परिषद 2018 स्किल टेस्ट। फ्रेंड्स अगर आपने 2018 में यूपी ट्रिपल एससी मंत्री परिषद का फॉर्म भरा था और उसका स्किल टेस्ट की डेट आ चुकी है। उसकी डेट देखते हैं क्या है। स्किल टेस्ट 12/1 मतलब 12 जनवरी 2021 को होने वाला है। ओके फ्रेंड्स, स्किल टेस्ट की नोटिस आपको यहाँ पे मिल जाएगी, यहाँ से इजीली आप देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, डाउनलोड होना है, डाउनलोड कर लीजिएगा और फिर डाउनलोड के बाद आपको ये नोटिस मिलेगी। आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिस देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, आई होप फ्रेंड्स इससे आपको कुछ हेल्प मिले। फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप बताइएगा, हम इसको और भी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि ईजी तरीके से बताने की कोशिश करें। तो फ्रेंड्स हम सबसे ईजी तरीका बताते हैं, ज़्यादा होच पोच नहीं बताते। फिर भी आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, ये तरीका नहीं सही है तो आप अपना सजेशन कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स वॉचिंग दिस वीडियो।